बेटचे महंत श्री रामगिरीजी महाराज यांनी काल मुस्लिम धर्मावर तसेच मोहम्मद पैगंबर यांच्यावर केलेल्या वादग्रस्त टीकेचे राहता येथे तीव्र पडसाद उमटले यावेळी राहता येथे समस्त मुस्लिम यांनी मोर्चा काढला पोलीस प्रशासनाने यावेळी तत्परता दाखवत मोर्चात सहभागी झालेल्या नागरिकांना शांतता कायदा सुव्यवस्था राखण्याचे आवाहन केले असून सोशल मीडियाच्या माध्यमातून धर्माच्या विरोधात कुठलेही चुकीचे मेसेज पसरू नये असे राहता तालुक्याचे पोलीस निरीक्षक अरविंद जोंधळे यांनी आवाहन केले आज राहत तालुका मुस्लिम समाज के सामने ये जो एक साथ यहाँ पर जमा हुआ है उसकी वजह कल नासिक ज़िले में रामगिरी नामक एक बंदे ने अल्लाह के नबी पर जो बेबुनियाद इल्जाम गढ़े हैं और इस्लाम की तमहीद गलत तमहीद जो लोगों के सामने पेश की है जिससे इस्लाम की एक गलत सोच और फिक्र लोगों के सामने गई है हम पूरे महाराष्ट्र बल्कि पूरे मुल्क खासतौर से राहता तालुका इस बात का निषेध करते हैं कि रामगिरी नामक बंदे ने जो भी बकवास की है उसका हम पुरजोर अल्फात में विरोध और निषेध करते हैं और यहाँ पर जमा होने का मकसद हम पुलिस डिपार्टमेंट को कहते हैं उस पर बगैर ताखिर के कानूनी एतबार से सख्त से सख्त कार्रवाई हो क्योंकि अब ये ट्रेड चल चुका है कोई भी बंदा आकर के मजहबी इतारों पर गलत सलत बातें करके अपनी पॉलिटिकल रूटियां सीखने की कोशिश करते हैं ये सभी को पता है इसलिए हुकूमत की तरफ से ऐसे लोगों पर पाबंदी लगना जरूरी है खासतौर से ऐसे मामले में हमने गुजिशा नुपुर शर्मा के मामले में भी कहा था एक सख्त कानून बनाया जाए जिससे ऐसे पागल लोगों की जो तो हिम्मत ना हो सकेगी लेकिन हुकूमत भी जो तो इस खेल में मुलवी से लगी हुई है इससे सिर्फ हमारे समाज का नहीं है बल्कि हमारे मुल्क का हमारे स्टेट का हमारे सूबे का नुकसान हो रहा है इसलिए मैं डिपार्टमेंट से पुरजोर इस बात की तय करूँगा कि हमारे जितने भी भाई इस चीज को लेकर आए हैं कि जल्द से जल्द बगैर किसी ताकत के संविधान में जो हमको मौका दिया है उस संविधान के तहत कल के इस बकवास करने वाले बंदे को जो तो गिरफ्तार किया जाए उसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और आइंदा ऐसे मौके ना हो ऐसी घटनाएं कोई भी मजहब के बड़े लोगों के साथ ना हो इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र एक सक्त बनाए आए ताकि ताके ऐसी घटनाएं न घडे इसलिए फिर मैं एक हिंदू रामगिरी महाराज यांनी जे काल शब्द वापरले हे अतिशय चुकीचे आहे कुठल्याही धर्मगुरूने कुठल्याही धर्माबद्दल किंवा जातीबद्दल बद्दल बोलणं हे चुकीचं आहे का यांनी जाती जातीमध्ये मध्ये ते निर्माण व्हायचं काम करत होतं मी तर म्हणतो सर्व धर्मगुरूंनी जाती प्रत्येक जातीमध्ये सलोखा कसा राहील असं बोललं पाहिजे का जेणेकरून जाती जा। जातीमध्ये जाती ते निर्माण होईल असं कोणीही वक्तव्य करू नये नारायणगिरी महाराज असतील रामगिरी महाराज असतील गंग गंगागिरी महाराज असतील यांच्या काळामध्ये अशा कशी घटना घडल्या नाही यांनी सर्व धर्मांना स बरोबर घेऊन सामाजिक उपक्रम असू धार्मिक उपक्रम असू हे राबवलेले आहे त्याच्यामुळं मी या रिपब्लिकन पार्टीच्या वतीने या घटनेचा निषेध करतो असं कुठल्याही धर्मगुरूंनी वक्तव्य करू नये हीच मी आपल्या सर्वांच्या वतीने विनंती करतो जय भीम जय मी जय भारत